अगर नैनीताल का सबसे सुंदर वाटरफॉल देखना है ना तो ये है नैनीताल का सबसे सुंदर वाटरफॉल। इस जगह का नाम है वुडलैंड वाटरफॉल। मैन मेड वाटरफॉल है, यहाँ की सरकार ने बनाया हुआ है। ये जो पानी है ना वुडलैंड वाटरफॉल का, ये एक्चुअली सरियल ताल का पानी है जो बह के जो पहाड़ों के नीचे जाता है। तो वो जो रास्ता था पानी जाने का, यहाँ पे सरकार ने ये प्लेटफॉर्म बना दिया और यहाँ पे टूरिस्ट के लिए एक बहुत ही बढ़िया स्पॉट बना दिया। आने की टिकट है 50 रुपए। जगह घूमने में लगेगा आपको तकरीबन 1 घंटा। बच्चे बूढ़े और जवान कोई भी आ सकता है। साथ ही साथ इसी के सामने इतने सारे रेस्टोरेंट है, वेज नॉन वेज, कुछ भी खाओ पियो। वाटरफॉल तो और भी होंगे लेकिन वुडलैंड वाटरफॉल मिस करना नहीं बनता। और एक काम और मिस करना नहीं बनता, हमारा सब्सक्राइब बटन क्लिक करना।